भुसावल जा रही ट्रेन में एक प्रेग्नेंट महिला सफर कर रही थी, तभी अचानक उसे तेज दर्द होने लगा और वो जोर जोर से चिल्लाने लगी। महिला की हालत देखकर डिब्बे में हड़कंप मच गया। सभी यात्री रेलवे हेल्पलाइन पर फोन करने लगे। इसी बीच में बगल के डिब्बे में सफर कर रही नर्स पूजा को इस बात की जानकारी मिली तो वो तुरंत दौड़ते हुए महिला के पास पहुंची और यात्रियों की मदद से चादर का घेरा बनाया ताकि थोड़ी प्राइवेसी मिल सके। फिर अपनी कुशलता और समझदारी से चलती हुई ट्रेन में महिला की नॉर्मल डिलीवरी करवा दी। बताया जा रहा है माँ और बच्चा दोनों सुरक्षित है। यह सब देखकर मौजूद यात्री तालियां बजाकर नर्स की जमकर तारीफ करने लगे। लोग कहने लगे ऊपर वाला खुद तो नहीं आता, लेकिन मदद के लिए ऐसे फरिश्ते जरूर भेज देते हैं।